रही है और हेजिटेटिंग भी कर रही है। हाँ हटाओ, ये लगा दो। इंजन अभी जो है ना स्पीड पकड़ गया, कोई रेस्पॉन्स नहीं दे रहा। ऊपर करो, थोड़ी ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर, ये हाँ लगा दो। गाड़ी बंद होने लग जाती है। दूसरी निकालो, दरमियान वाली नीचे लगाओ। तीसरी, दूसरी निकालो अब।